उन्होंने कभी मुझे कुछ भी नहीं कहा, मैं किस स्कूल में पढ़ता हूँ, क्या करता हूँ, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा लाइफ में। उन्होंने बोला था कि घर मिलेगा, खाने को रोटी मिलेगी, बाकी तेरा अपनी लाइफ है। तो मेरे लिए वो संत हैं, जितनी प्यारी उनकी सोल है। लेकिन मेरा कनेक्शन टूट गया, सिर्फ फैमिली से नहीं, सबसे टूट गया, दुनिया से सबसे ही टूट गया। मेरा कनेक्शन किसी से नहीं रहा उस 11 साल के टाइम से। फिर क्या हुआ? बस फिर थोड़े सामने पढ़ाई में कैसे था? ठीक है, बढ़िया सी, बैड नहीं सी। मैथ में थोड़ा वीक था, ऑब्वियसली अंग्रेजी वीक सी, वो हुण भी वीक है। पंजाबी च घैंट सी। और फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा था? पंजाबी। क्यों? भाई पंजाबी है, पंजाबी होना फेवरेट। पर कुछ तो बदला होगा उस सब्जेक्ट में।